अल्लाह उन्हें उनके मजाक की सजा देता है और उन्हें ढील देता है ताकि वो खुद अपने अंजाम तक जा पहुंचे, सो वो खुद अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही खरीदी, लेकिन इनकी तिजारत फायदा मंद न हुई और वो फायदा मंद और नफा बख्श सौदे की राह जानते ही न थे। उनकी मिसाल ऐसे शख्स की मानद है जिसने तारीक माहौल में आग जलाई और जब उसने गिरदो नवाह को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने उनका नूर सल्ब कर दिया और उन्हें तारीकियों में छोड़ दिया। अब वो कुछ नहीं देखते।